हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ रेडिएटर फ्लश। ये है मैक्सोल का। और ये इंजन फ्लश डीजल का फ्यूल एडिटिव, ये बारदल कंपनी का है। और ये कार वॉश शैम्पू मैक्सोल का। और ये है फ्यूल एडिटिव, उसको इंजेक्टर क्लीनर भी बताते हैं, पेट्रोल का है। और ये डीजल एडिटिव, डीजल कार्स के लिए। ओके, तो इसका यूजेस वन बाय वन आपको बताता हूँ मैं। देखिए, ये है रेडिएटर फ्लश। ये कैसे यूज करना है? इसमें रेडिएटर का जो ओल्ड पानी रहता है उसको ड्रेन कर देना है, कूलेंट वगैरह कुछ भी रहने दो। तो उसमें जो मिट्टी जमा रहता है, रेडिएटर क्लीन प्रॉपर करना है तो आपको पूरा रेडिएटर खोल के जो रेडिएटर रिपेयर करते हैं उनके पास लेके जाना पड़ता है, और रिस्क है ओपन करके फिर से डालते हैं, लीकेज वगैरह होने का। तो ये डायरेक्ट आप डाल सकते हैं। देखिए, इसके ऊपर डायरेक्शन लिखा है, ड्रेन कूलिंग सिस्टम पहला, रिफिल रेडिएटर विथ क्लीन वाटर, पानी क्लीन वाटर डालना है उसमें। ऐड रेडिएटर फ्लश टू कूलिंग सिस्टम, कूलिंग सिस्टम जो है जिसमें ये रेडिएटर का फ्लश आपको ऐड करना है। स्टार्ट इंजन एंड टर्न ऑन द हीटर, जो हीटर रहता है गाड़ी में वो ऑन करना है इंजन स्टार्ट करके। रन द इंजन फॉर 10 to 15 मिनट्स, 10 से 15 मिनट आपको इंजन स्टार्ट करना है। बाद में टर्न ऑफ द इंजन, अलाउ टू कूल, इंजन कूल करो। बाद में एक उसको 15 to 20 मिनट्स तक छोड़ दो, जैसा आपको इंजन कूल होना है। जब भी रेडिएटर कैप ओपन नहीं करना है, जब भी हीट रहता है तभी। ड्रेन द कूलिंग सिस्टम, पूरा उसका रेडिएटर में जो पानी रहता है, कूलेंट जो भी है उसको छोड़ दो। ओके, बाद में रिफिल विथ अप्रोप्रिएट कूलेंट, कूलेंट ऐड कर देना है उसमें, ऐसा है। ओके, ये है रेडिएटर फ्लश का यूज। बाद में बताता हूँ फ्यूल एडिटिव को, इसका वुड का बता देता हूँ। ये फुल टैंक जब भी करते हो डीजल या पेट्रोल, उसमें फुल डालना है। जब भी हाफ टैंक करते हो तो हाफ ऐड कर दो उसमें। इसमें क्या होता है, इंजेक्टर वगैरह निकाल के क्लीन करना जरूरत नहीं है। इंजेक्टर निकालने के लिए मुश्किल है, उसके ओरिंग भी टूट सकते हैं। उससे अच्छा ये वुर्थ कंपनी का है, ब्रांडेड है। इसका कॉस्ट है 700 रुपीज फ्लश। ये फ्लश का, रेडिएटर फ्लश का बोलना भूल गया, इसका 510 रुपए है 250 ml के लिए। ओके, नेक्स्ट है ये फ्यूल एडिटिव। ये भी सेम है, पेट्रोल गाड़ी के लिए। फुल टैंक किया तो फुल डालना है, उसमें माइलेज भी अच्छा मिलता है और इंजेक्टर्स वगैरह क्लीन हो जाता है। नेक्स्ट है इंजन ऑयल फ्लश। ये इंजन ऑयल फ्लश यूज करना कैसा है, जब भी आप ऑयल छोड़ते हो, ड्रेन करते हो, उसके पहला ये ऐड करना है, पुराने ऑयल में ऐड करना है। और एक 5 मिनट के लिए इंजन ऑन करना है, बाद में ऑफ करके ड्रेन करना है। इससे क्या होता है, पूरा जो जमा रहता है ब्लॉक में ओल्ड ऑयल, वो सब ड्रेन होके बाहर आ जाता है। इसका कॉस्ट है 350 रुपीज 250 ml के लिए। और एक बूम कंपनी का है, ये विडॉल कंपनी बनाता है, विडॉल का है। देखिए, इसका है 350 रुपीज। नेक्स्ट है कार शैम्पू मैक्सोल का, अच्छा ब्रांड है। इसका 205 रुपये है 275 ml के लिए। ये सब हमारे पास अच्छे प्रोडक्ट है। और भी प्रोडक्ट्स है, आप कमेंट करके पूछ सकते हो जो भी आपको जानकारी चाहिए। हमारे गैरेज में ज़्यादा से मारुति का काम होता है। अगर आपको कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप पूछ सकते हो कमेंट डाल के, हम ट्राई करेंगे होता है उतना आपको शेयर करें वीडियो। थैंक यू, धन्यवाद।